السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما آج بتاريخ 7 اپریل 2020 كتاب الداء والدواء علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کی مایہ ناز کتاب جس کے حوالے سے انشاءاللہ دروس کا یہ سلسلہ جاری رہے گا. کل کے دن جو سوال پڑھا گیا تھا آج وہیں سے گفتگو کا آغاز کیا جاتا ہے. امام ابن قیم رحمہ اللہ کے پاس کسی سائل نے سوال بھیجا جس کا متن یہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما تقول السادة العلماء أئمة الدين رضي الله عنهم أجمعين في رجل ابتلي ببلية وعلم أنها إن استمرت به أفسدت عليه دنياه وآخرته وقد اجتهد في دفعها عن نفسه بكل طريق فما تزداد إلا توقدا وشدة فما الحيلة في دفعها وما الطريق إلى كشفها فرحم الله من أعانى مبتلى والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه أفتونا مأجورين. یہ ہے سوال کا وہ متن جو کل پڑھا گیا تھا. آئیے دیکھیں اس سوال کے اندر کیا پوچھا گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر طرح کی ظاہری اور معنوی قوت اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں جو علی عظیم ہے جو برتر و بالا ہے. ما تقول السادۃ العلماء ائمۃ الدین رضی اللہ عنہم اجمعین فی رجل ابتلی ببلیہ. اہل علم اس شخص کے بارے میں کیا فرماتے ہیں کہ جو مصیبت کا شکار ہو گیا. بلیہ مصیبت کو کہتے ہیں, آفت مصیبت. ابتلی مصیبت کا شکار ہو جانا. یہاں یہ نہیں بتایا گیا ہے سوال کے اندر کہ کس نوعیت کی یہ مصیبت ہے. سوال کے آگے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ وہ آدمی جو مصیبت کا شکار ہوا ہے وہ جانتا ہے, اسے بخوبی معلوم ہے. وعلم انہا, اسے اس بات کا بخوبی علم ہے. ان استمرت بھی, کہ اگر یہ مصیبت اس کے ساتھ باقی رہی
अफसदत अलैही दुनियाहू व आखिरतह, तो ये मुसीबत उसकी दुनिया और आखिरत दोनों को तबाह बर्बाद कर देगी। मुसीबत खतरनाक, दुनिया भी उसकी तबाह और आखिरत भी उसकी बर्बाद। وقد اجتهد في دفعها عن نفسه بكل طريق, اور صورت حال یہ ہے کہ اس آدمی نے اس مصیبت کو دفع کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے, ہر وہ راستہ جس کو اپنا کر یہ مصیبت دور کی جا سکتی تھی اسے اپنانے میں کوئی کمی اور کوتاہی نہیں چھوڑا ہے, لیکن نتیجہ کیا نکلا, तमाम तर कोशिशों का उस मुसीबत को दफ़ा करने के हवाले से जो अपनाया गया उसका नतीजा क्या रहा, आगे सवाल के अंदर उसी की तरफ इशारा है। फमा तज़दादु इल्ला तवक्कुदन व शिद्दा, ये मुसीबत दूर करने की कोशिश के साथ साथ, यानी एक तरफ हमारी कोशिश ये है कि ये मुसीबत दफ़ा हो जाए, दूर हो जाए, जिस कदर मैं कोशिश कर रहा हूँ उसको दूर करने की उसी कदर उसके अंदर शिद्दत आ रही है और बढ़ावा उसको मिल रहा है, मुसीबत बढ़ रही है, मुसीबत में इजाफा हो रहा है, उसमें शिद्दत आ रही है। फमल हीलतु फी दफ़िहा, सवाल ये है कि अगर हम इस मुसीबत से छुटकारा पाना चाहें तो रास्ता क्या है, तरीक़ा क्या है। वमा तरीक़ु इला कशफिहा, और ये जो मुसीबत हमारे ऊपर आई है इसे अपने से दूर करने के लिए कौन सा रास्ता अपनाया जाए। आगे मौलवी फरमाते हैं, आगे सवाल के अंदर जिक्र किया गया है, फरहिमल्लाह मन आना मुब्तला, अल्लाह रहम फरमाए उस शख्स पर जो किसी मुसीबत ज़दा की मदद करे। मुसीबत का शिकार अगर कोई शख्स हो, आजमाइश से दो चार हो गया हो, तो उसकी मदद करने के लिए अगर कोई शख्स आगे बढ़ रहा हो तो अल्लाह की रहमत उस पर हो, वो उसके लिए दुआ कर रहा है जो उसकी मदद करे। और आगे एक हदीस का टुकड़ा भी इस दुआ के साथ साथ नोट किया, वल्लाहु फी आउनिल अब्द, और अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदे की मदद में होता है, मा कानल अब्दु फी आउनि अखी, जब तक कि बंदा अपने भाई की मदद करता है। अब तो न माजूरीन, अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए, आप हमें इस मसले से मुतालिक कुछ अहम बातें बताएं जिसे अपना करके हम इस मुसीबत से पूरे तौर पर छुटकारा पा सकें। सवाल ख़त्म हो गया, जो सवाल मुअल्लिफ से पूछा गया था, इमाम इबन क़य्यिम रहमतुल्लाह से पूछा गया था, सवाल का मतन मुकम्मल हो चुका, आगे जो कुछ भी है वो मुअल्लिफ का जवाब है। और कल के दर्स से आपको ये मालूम हो चुका होगा कि मुअल्लिफ ने मुख्तसर सा कोई जवाब नहीं दिया है, बल्कि बहुत मुफस्सल जवाब दिया है, और पूरे जवाब को पढ़ने सुनने समझने के लिए वक्त दरकार है, इसलिए मैंने मुनासिब ख्याल किया कि क्यों ना कोशिश की जाए कि वो जो मुफस्सल जवाब मुअल्लिफ ने पूरी किताब के अंदर दिया है, इशारों में कुछ मुख्तसर सी बातें आ जाए, इजमाली जिसको जवाब कह सकते हैं, इजमाली तौर पर जो बातें तफसीली मुअल्लिफ ने ज़िक्र फरमाई हैं इजमाली उसका कुछ नमूना ज़िक्र कर दिया जाए तफसीली जवाब में दाखिल होने से पहले। और हुस्ने इत्तेफाक, किताब के मुहक्किक ने, जो किताब हमारे सामने है दावत दवा, इसके मुहक्किक ने ये काम बहुसन व खूबी अंजाम दिया है। मेरा काम यह है कि मैं उनकी तलखीस आपके सामने पेश कर दूँ, ये काम भी मुहक्किक ने पूरा कर दिया, यानी जवाब का खुलासा, बल्कि मैं ये कहूँगा खुलासतुल खुलासा, खुलासतुल खुलासा,
उन्होंने पेश कर दिया है। तो आइए आज के इस दर्स में सबसे पहले बतौर जवाब के मुअल्लिफ ने क्या कुछ ज़िक्र किया है वो खुलासा यहाँ लेते हैं, जो मुहक्किक ने मुअल्लिफ की इस तफसीली जवाब से कशीद किया है, यानी उसमें से इस्तेफादा करते हुए नोट किया है। मुअल्लिफ ने जवाब ज़िक्र करते हुए सबसे पहले एक हदीस से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ फरमाया है, आगे हम लोग पढ़ेंगे। वो हदीस है सही बुखारी की, अबू हुर्रा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी, मा अन्ज़लल्लाहु दाअन इल्ला व अन्ज़ल लहू शिफ़ान, अल्लाह ने कोई बीमारी ऐसी नहीं उतारी कि जिसके लिए शिफा न उतारा हो। बीमारी भी अल्लाह ने उतारी और बीमारी का इलाज भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाज़िल फरमाया। तो इस हदीस से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ मुअल्लिफ ने किया है रहमहुल्लाह ताला, और उसके बाद मुसलसल वो यके बाद दीगरे बहुत सारे मसाइल और मालूमात को जो इस मौजू से मुतालिक थे मुअल्लिफ ने बहुत ही मुनज्जम और मुरत्तब अंदाज में इस किताब के अंदर पेश किया है। अगर उन तमाम मबाहिस को जो किताब के अंदर मुअल्लिफ ने बतौर जवाब के पेश किया है अगर उन्हें आप तकसीम करना चाहें तो पांच किस्मों में उन्हें बांट सकते हैं, पांच किस्मों में उन्हें तकसीम कर सकते हैं। नंबर एक, पहले किस्म का ताल्लुक अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ और मुनाजात, अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ और मुनाजात और अच्छा गुमान, जिसको हुस्न ज़न कहते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के तई अच्छा गुमान रखने से मुताल्लिक है। इस बात से बचते हुए कि इंसान गलत फहमी का शिकार हो करके कहीं गुरूर में ना आ जाए, हुस्न ज़न का मतलब ये ना रहे कहीं गुरूर में ना पड़ जाए, गुरूर से बचते हुए। चुनाचे कुरान मजीद से मुतालिक उन्होंने नहायत ही अजीम हकीकत को आश्कारा किया कि कुरान शिफा है, लोगों के लिए मुकम्मल कुरान नफा बख्श है, शाफी है, और इससे मुतालिक किताब व सुन्नत के दलाइल भी उन्होंने मुअल्लिफ ने इस पहली किस्म के अंदर ज़िक्र फरमाया, और इस बात की तरफ भी इशारा दिया कि कभी कभार ऐसा भी होता है कि बावजूद इसके कि अल्लाह ने कुरान मजीद को, दुआओं को, अज़कार को, इन सारी चीज़ों को शिफा बनाया है, मगर कुछ असबाब ऐसे आ जाते हैं, कुछ मौने ऐसे आ जाते हैं कि जिनकी बुनियाद पर इन चीज़ों को इख्तियार करने के बावजूद शिफा नहीं मिलती, उसको भी तफसील के साथ मुअल्लिफ ने ज़िक्र किया है। साथ साथ कबूलियत दुआ से मुतालिक जो अहम तरीन शुरूत हैं वो भी ज़िक्र किए हैं, और वो चीज़ें जो दुआ की कबूलियत के रास्ते की रुकावटें हैं, मवाने हैं, उन्हें भी मुअल्लिफ ने ज़िक्र किया है। ये पहली किस्म है जिसके अंदर बहुत सारी बातें ज़िक्र किया है मुअल्लिफ ने कि इंसान दुआ करे और वो चीज़ें अपनाए जिन्हें अपनाने का शरीयत इस्लामिया ने हुक्म दिया है, और गुरूर से अपने आप को बचाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन पर हुस्न ज़न को बाकी रखते हुए जैसा कि सहाबे किराम का मामूल और तरीक़ेकार था। और उसके बाद फिर
ये अजीम मबहस को ज़िक्र करने के बाद जो दुआ मुनाजात अजकार वगैरह से मुतालिक है उसे ज़िक्र करने के बाद उस बीमारी की तरफ मुअल्लिफ ने इशारा दिया जो सवाल के अंदर आया हुआ था कि वो बतौर मुसीबत के हमारे ऊपर आई हुई है और अगर वो चीज़ हमारे अंदर बाकी रही मुस्तमिर रही जारी रही तो हमारी दुनिया और आखिर दोनों के दोनों तबाह हो जाएंगे। मुअल्लिफ ने उस गुनाह का या उस बीमारी का मुअल्लिफ ने खुल करके तذکرہ किया कि ये बीमारी जो इंसान के साथ मुस्तमिर रहे तो उसकी दुनिया और आखिर दोनों तबाह हो सकती है, दरअसल ये मासियत की अलामत है। जुनूब और गुनाह की अलामत और उसके बुरे नताइज और बुरे आसार हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गुनाहों के तई बहुत सारे आसार दुनिया के अंदर और आखिरत के अंदर मुकर्रर किया है मुकद्दर किया है और उन बुरे आसार का सबब इंसान की बदामली गुनाह गलतियां हैं। और इस बात की तरफ भी मुअल्लिफ ने इशारा किया कि यही वो मासियत है जिसने आदम अलैहिस्सलाम को और माई हव्वा को कहाँ से निकाला, जन्नत से निकाला। जैसा कि इबलीस को भी अल्लाह ने इसी गुनाह की वजह से आसमान मलकूते समा से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे ज़मीन पर उतारा। और इसी के साथ साथ बहुत ढेर सारे नुकसानात मासियत की बुनियाद पर जो इंसान की ज़िंदगी के अंदर आती हैं बड़ी तफसील के साथ मुअल्लिफ ने इसी मुनासिबत से ज़िक्र किया। अज़रार मासियत के क्या अज़रार हैं, क्या नुकसानात हैं उसकी दुनिया पर और उसकी दीन पर और आखिरत के अंदर। बल्कि अगर देखा जाए इस तबाह के हिसाब से तो 100 से ज़ायद सफहात इस मौजू के तई मुअल्लिफ ने ज़िक्र किया है। और एक बहुत पॉइंट की बात जो यहाँ ज़िक्र कर देना मुनासिब है, मासियत के हवाले से मुअल्लिफ ने जो ज़िक्र फरमाया उनका कहना है इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह का, इन्नल मआसी मददुन मिनल इंसान। मासियत क्या है, इंसान की तरफ से मदद है, इंसान मदद करता है किसकी, युईनु बिही अदुवहु, मासियत करके वो अपने दुश्मनों की मदद करता है, युईनु बिही अदुवहु अला नफ्सिही, किसके खिलाफ, अपने ही नफ्स के खिलाफ। ये मदद कर रहा है इंसान मासियत कर कर के, मदद कर रहा है अपने खुले दुश्मन की, अपने इस काम के ज़रिए से अपने खुले हुए दुश्मन की इंसान मासियत करके मदद कर रहा है। और वो दुश्मन किसके खिलाफ खड़ा हो रहा है, ख़ुद अपने खिलाफ खड़ा हो रहा है। आगे फरमाते हैं वो जैशुन युकव्वीहि बिही अला हर्बिही, और ये मासियत लश्कर है, ये बहुत बलीग ताबीर है, मासियत एक लश्कर है जिसे आदमी कुव्वत पहुंचा रहा है, इस लश्कर को इसके ज़रिए से, उस लश्कर को इसके ज़रिए से यानी गुनाहों के ज़रिए से वो ताकत पहुंचा रहा है अपने दुश्मन को, अला हर्ब ही अपने खिलाफ मैदान जंग में लड़ाई करते हुए, यानी वो ताकत किसको दे रहा है, अपने दुश्मन को ताकत दे रहा है मासियत करके, और उसके लश्कर में क़ुव्वत के बढ़ाने का ज़रिया और सबब बन रहा है जो कि हमारे खिलाफ़ मुठभेड़
कर रहा है दुश्मन, वो जैशुन यु कौवी ही भी अला हर भी। तो इस हकीकत को जहन नशीन रखना बहुत ज़रूरी है कि मासियत है क्या, दरअसल मासियत है क्या। ये तसव्वुर पेश करने की कोशिश की है मुअल्लिफ़ ने कि इंसान मासियत करते हुए ये न समझे कि हमें दुनियावी एतबार से कोई फ़ायदे की चीज़ हासिल हो गई, हमने दुनिया में इस्तेफादा कर लिया, दुनिया ही में वो इस मासियत के ज़रिए से अपने आप को कैसे तबाह करता है, कैसे ज़ाय करता है, इस ताबीर के ज़रिए से मुअल्लिफ ने उसको ज़ाहिर करने की कोशिश की है कि वो उस लश्कर को ताकत पहुंचा रहा है जो लश्कर की ख़ुद इससे लड़ने के लिए मैदान में उतर चुका है, अपने मुखालिफ लश्कर को। और साथ ही साथ मुअल्लिफ ने इसी मुनासिबत से शैतान की हीलों का तफसीली तज़किरा किया है। मासियत की बात आई, मासियत वजूद में आता है लेकिन इंसान उस पर कायम कैसे रह जाता है और कैसे मासियत वजूद में आती है, शैतान की हीलों का जानना मासियत को समझने के लिए बहुत ही अहम है। मुअल्लिफ ने उसी चीज़ को यहाँ जिक्र करने की कोशिश की है। وصيته لجنوده بغزو قلب الإنسان والدخول عليه من كل مدخل، اور وہ اپنے لشکر کو وصیت کرتا ہے، شیطان ابلیس اپنے لشکریوں کو وہ وصیت کرتا ہے، کس بات کی؟ کہ انسان کے دل سے لڑنے کے لیے میدان میں اترو، انسان کے دل سے نبرد آزما ہونے کے لیے میدان میں اتر آؤ، और अपने इस मैदान में आने के लिए हर उस मनफज का, हर उस रास्ते का इस्तेमाल करो जिस रास्ते को इस्तेमाल करके तुम उसको जेर कर सकते हो इस मैदान में आने के लिए। वलकुद लहो बिकुल तरीक़, हर जगह खड़े हो, हर जगह बैठ जाओ, हर जगह उसके सामने वो चीज़ पेश करो कि जिसे अपना करके तुम इस मैदान में उतर करके उसे जेर कर सकते हो। आप जानते हैं इसके ज़रिए से इंसान अगर ये तसव्वुर ठीक से कर ले, इंसान इस बात का जो मुअल्लिफ पेश करना चाहते हैं, अगर इस बात का सही तसव्वुर एक इंसान अपने जहन में ला सके तो उसे इस बात पर पूरा और भरपूर यकीन होगा कि वो हर आन हर लम्हा हर लहजा वो दुश्मन के साथ मैदाने जंग के अंदर नबर्द आजमा है, लड़ाई में है। 24 घंटे में से कोई भी वक्त ऐसा नहीं है कि जिस वक्त में वो अपने दुश्मन के साथ मार्के में ना हो, हर वक्त मार्के में है, क्योंकि दुश्मन उसकी कोई भी हालत को यूं ही नहीं छोड़ता कि उसे जाने दे, बल्कि उसके हर नाजुक पहलू को बगौर देखता है, मुआयना करता है और कैसे उसे जेर किया जाए उसके सारे रास्तों को न सिर्फ पता लगाता है बल्कि वहाँ से वो पहुँच करके और मैदान को पर काबिज़ होने की पूरी कोशिश करता है। और यही वजह है कि एक इंसान को सुस्ती गफलत काहली वगैरह इताअत के रास्ते में आती है और फिर वो आहिस्ता आहिस्ता उन लोगों का साथी बन जाता है जो बुरे रास्ते पर हैं, इख्वान शयातीन, उनका राही बन जाता है, उस मुसाफिर का हम सफ़र बन जाता है। वजह इसकी यही है कि इस इंसान ने शैतान के इस तौर पर तैयार रहने का तसव्वुर अपने जहन में नहीं रखा कि किस कदर हमारा दुश्मन पूरी तैयारी के साथ घात में लगा हुआ है हमको जेर करने के लिए, हम पर काबिज़ होने के लिए, हम पर गलबा पाने के लिए, हमको गुमराह करने के लिए, हमको तबाह बर्बाद करने के लिए क्या कुछ चालें हैं जो हर वक्त वो चल रहा है। ये है कुछ ऐसे आसार
जो गुनाहों की वजह से इंसान की ज़िंदगी के अंदर आती हैं। कुछ ऐसे भी आसार हैं गुनाहों की वजह से जो दुनिया में इंसान की ज़िंदगी में आती हैं और शरीयत उनके नाफिज करने का हुक्म देती है, उसी को कहा जाता है अलअकूबातु शरईया, शरई सज़ाएँ, शरई सज़ाएँ। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान को नज़र नहीं आती हैं बतौर सज़ा के हैं, जैसे दिलों का बेचैन हो जाना, इत्मीनान और सुकून का गायब हो जाना, तो ये कदरी सज़ाएँ हैं, ये कदरी सज़ाएँ हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर उस दिल के लिए मुरत्तब किया हुआ है जो रब की याद से गाफिल हो, गुनाहों की दलदल में फंसा हुआ हो। तो ये कदरी सज़ाएँ हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर उस दिल के लिए तैयार किया हुआ है जो उसकी याद से गाफिल है। और कुछ शरई सज़ाएँ हैं कि अगर इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन की अहकामात की पैरवी नहीं करता, गुनाहों की दलदल में फंसता है, तो कुछ शरई सज़ाएँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुतय्यन की हैं ताकि उससे उसको बाज रखा जाए। और ये शरई सज़ाओं का तज़किरा मुअल्लिफ़ ने काफ़ी बेहतर अंदाज में इस किताब के अंदर ज़िक्र किया है, उन हदूद और ताज़ीरात को ज़िक्र करते हुए जो शरीयत इस्लामिया ने मुजरिमीन की रोकथाम, मुजरिमीन की जुर्म की रोकथाम के लिए मुतय्यन फरमाई है। और इन सज़ाओं को, इन शरई सज़ाओं को खुलासे के तौर पर तीन बड़ी किस्मों के अंदर तकसीम की है। इन शरई सज़ाओं को तीन बड़ी किस्मों में, नंबर एक कत्ल की शक्ल में, यानी कुछ गुनाह ऐसे हैं जो इंसान से सरज़द होते हैं और उन गुनाहों की रोकथाम के लिए शरीयत ने सज़ाएं मुतय्यन की हैं कत्ल की शक्ल में, कि ऐसे लोगों को क्या किया जाए, कत्ल कर दिया जाए। मिसालें तो आप लोगों को याद होंगी, लेकिन ये खुलासे के तौर पर चंद बातें भी जिक्र की जा रही हैं, तफसीलात तो मौलवी खुद जिक्र करेंगे। कत्ल के बदले में कत्ल, अस्सैयिबु ज़ानी, अत्तारिकु लिदीनिही, अल-मुफारिकु लिल-जमाअ, कत्ल। और कुछ सज़ाएँ ऐसी हैं, नंबर दो, कुछ सज़ाएँ ऐसी हैं जुर्म की रोकथाम के लिए जो कत्ल तक तो नहीं ले जाती हैं, लेकिन जिस्म के कुछ अहम उज़्व को काट देती हैं, जिस्म के कुछ अहम अज़ा को काट देती हैं। जैसे चोरी की सज़ा हाथ को, हाथ का काटना है, चोरी की सज़ा हाथ का काटना है। तो कुछ सज़ाओं का ताल्लुक़ जिस्म के बाज़ अहम अज़ा का काट देना है, और कुछ सज़ाएं ऐसी हैं जो जिस्म पर मार की शक्ल में पड़ती हैं, जिसमें न तो काटने का कोई मामला आता है और न ही कत्ल का मामला आता है, बल्कि ज़र्ब का मामला आता है और जल्द का मामला आता है। सज़ा दीजिए, मार की सज़ा, पीठ पर कोड़े की शक्ल में बरसाए जाए कोड़े उनको। तो इस तरह की भी सज़ाएं शरीयत इस्लामिया ने मुतय्यन की हैं। तो ये शरई सज़ाएं हैं, ये शरई सज़ाएं हैं जो इस्लाम ने मुतय्यन की हैं हर उस शख्स के लिए जो बहुत सारे जुर्मों का इर्तिकाब इस दुनिया के अंदर कर रहा है। और कुछ सज़ाएं, जैसा कि अभी कुछ देर पहले मैंने कहा, कदरी सज़ाएं हैं तकदीर से मुताल्लिक। तो जो कदरी सज़ाएं हैं उन्हें दो हिस्सों में तकसीम किए जा सकते हैं। जो कदरी सज़ाएं हैं, शरई सज़ाएं, शरई सज़ाएं और कदरी सज़ाएं में क्या फ़र्क है? शरई सज़ाएं और कदरी सज़ाएं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो चीज़ें मुतय्यन फरमा दी हैं जिनका वाक़े होना ज़रूरी है, जिनका वाक़े होना यानी मुमकिन नहीं है कि वो चीज़ें वाक़े ना हों, कदरी सज़ाएँ। वो कदरी सज़ाएँ कभी खैर की हो सकती हैं और कभी
शर की हो सकती हैं, वो बिलकदर खैर ही व शर ही। और शरई सज़ाएँ क्या हैं? शरई सज़ाएँ अवामिर और नवाही की शक्ल में हैं, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से हुक्म आता है, हुक्म आता है, ये काम करना ये काम नहीं करना, ये शरीयत है। और वो तकदीर है, तकदीर में खबर है, और शरीयत के अंदर अम्र और नहीं है। तो इस तौर पर शरई सज़ाएँ की गई कि इनका हाथ काट दिया जाए, इनको कत्ल कर दिया जाए, इनको पीठ में कोड़े लगाए जाएं, ज़र्ब। और जो कदरी सज़ाएँ हैं वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से आती हैं, रब्बे करीम का वो फ़ेल है, और ये इंसान का फ़ेल रहता है शरीय, रब्बे करीम का वो फ़ेल है। कदरी सज़ाओं में मुसीबत आती है और इंसान की तरफ से भी आ सकती है मुसीबत, तो उन्हें दो हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। कदरी सज़ाओं को कितने हिस्सों में? दो हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। एक हिस्से का ताल्लुक दिल से है और दूसरे हिस्से का ताल्लुक बदन से है, दिल और दूसरा बदन। दिल के ऊपर जैसे कि अभी मैंने इशारा दिया कि इंसान की सुकून को ज़िंदगी से निकाल दी जाए, बेचैनी आ जाए, तो ये सज़ा है। نقيض له شيطانا فهو له قرين ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا, जिंदगी उसकी अजीरन हो जाती है। तो दिल से उसका ताल्लुक है, बेचैनी, घबराहट, परेशानी, दुख, गम, आलम, ये सारी चीज़ें जो दिल से जुड़ी हुई हैं। और कुछ सज़ाएँ ऐसी हैं तकदीर से मुतालिक जो बदन पे आती हैं। बीमार हो जाना क्या है? किसी ने बीमार किया तो इस तरह की सज़ाएं भी आती हैं जो दिल के बजाय जिस्म पर होती हैं, जिस्म पर होती हैं। अब वो मुख्तसर मुद्दत के लिए भी हो सकती हैं और लंबी मुद्दत के लिए भी वो चीज़ें हो सकती हैं। अभी जो बीमारी चल रही है इसका ताल्लुक भी इसी किस्म से है, जो बीमारी है तो इस बीमारी का ताल्लुक दिल से नहीं बल्कि बदन से है। और मुअल्लिफ ने बहुत सारी चीज़ें इस मुनासिबत से ज़िक्र की हैं ताकि उन्हें उनका इस्तेहज़ार आदमी रख सके और गुनाहों से अपने आप को दूर कर ले। और साथ साथ गुनाहों को चार बड़े हिस्सों में तकसीम किया है। इंसान से जो गुनाहें सरज़द होती हैं जिसकी वजह से ये सब सज़ाएँ मुतय्यन की गई हैं ताकि इंसान गुनाहों से दूर रह सके, तो वो गुनाह जो इंसान से सरज़द हो रहे हैं उन गुनाहों को अगर तकसीम किया जाए तो कुल चार बड़े हिस्से उसके बनते हैं। नंबर एक, वो गुनाह जिसे ज़ुनूब मलकिया, ज़ुनूब मलकिया, मलक माने फरिश्ता, यानी इंसान से वो गुनाह सरज़द हो रहे हैं जिसे ज़ुनूब मलकिया कहा जाता है, ज़ुनूब मलकिया। दूसरा वो गुनाह जिसे ज़ुनूब शैतानिया कहा जाता है। सब तफसील के साथ मौलिफ ने किताब के अंदर ज़िक्र किया है, यहाँ सिर्फ इख्तिसार से इशारा किया जा रहा है कि इस किताब के अंदर क्या कुछ चीज़ें मौलिफ ने ज़िक्र फरमाई हैं। ज़ुनूब शैतानिया, शैतानी गुनाह, तो एक हो गया फरिश्तों वाली गुनाह, फरिश्तों वाला गुनाह, मलकी गुनाह, और दूसरा शैतानी गुनाह। नंबर तीन, ज़ुनूब सबईया, सब माने दरिंदा, चीर फाड़। दरिंदा क्या करता है? दरिंदा जो करता है तो उस तरह का काम इंसान करता है गुनाह के रास्ते से। ज़ुनूब सबईया कितने हो गए? तीन। चौथा है ज़ुनूब
बहीमिया, जानवरों वाला गुना, बहीमी। चौपायों को किस चीज से मतलब है? खाए पिए, ऐश किए, खत्म कहानी उनकी। तो इसी ऐश में हद से आगे बढ़ जाता है, रब के हुक्म की हुक्मदूली करता है, यानी पेट और शर्मगाह से हट करके उसकी जिंदगी का कोई मकसद नहीं होता। इंसान की जिंदगी का अगर पेट और शर्मगाह यही दो मकसद हो तो जुनूब बहीमिया के अंदर वो दाखिल हो जाता है। यानी उसका जिंदगी का खुलासा या माहसल पेट और उसके नीचे से है, जुनूब बहीमिया पेट और उसके नीचे से है। उमलकिया का ताल्लुक किस चीज से है? भाई रब के मुकर्रब बंदा बनना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए? फरिश्ते क्या करते हैं? रब की इबादत और बंदगी करते हैं। इबादत के रास्ते से भी गुनाह होता है, रियाकारी कहाँ से होती है? अच्छा अच्छा काम करते हैं, वहाँ बहुत सारे गुनाह होते हैं कि नहीं होते हैं? तो खैर के नाम पे शर, इसीलिए कहते हैं कि ये माथे का कलंक। खैर तफसील में जाना नहीं है, क्यों तफसीलात में जाएं, क्योंकि तफसीलात खुद मुअल्लिफ अपनी इस किताब के अंदर जिक्र करेंगे। मैं सिर्फ समझाने के लिए ये इशारा दे रहा हूँ कि ये सारी चीज़ें मुअल्लिफ ने जिक्र की हैं अपनी इस किताब के अंदर, ताकि इंसान हर चीज़ को मुनज्जम अंदाज से समझ सके। और फिर साथ साथ मुअल्लिफ ने इस बात का भी तज़किरा किया है कि गुनाहों की एक और भी तकसीम है, जो आम तौर पर दीगर बहुत सारे मुअल्लिफीन करते हैं वो तकसीम, कि गुनाह कबाइर होते हैं और गुनाह सगाइर होते हैं। और यही मारूफ है, यही तकसीम लोगों के दरमियान मारूफ और मुतदावल है कि गुनाहों की दो किस्म हैं, नंबर एक सगाइर, नंबर दो कबाइर। पर यहाँ पर एक ख़ास बात जो मुअल्लिफ ने जिक्र की है वो ये कि अगर गौर किया जाए तो इंसान से गुनाह जो भी सरजद होता है वो एक एतबार से वो सब कबाइर ही होता है, सगाइर नहीं होता। एक एतबार से, हर एतबार से नहीं, एक एतबार से, एक एतबार से वो गुनाह कबाइर ही हो जाता है। कौन सा एतबार है? कहते हैं बिन्नज़र इलल जुरअति अलल्लाह, बिन्नज़र इलल जुरअति अलल्लाह, रब्बे करीम हमसे ये चाहता है और हम उसकी शान में गुस्ताखी करते हुए, जुरात करते हुए उसकी मुखालफत कर बैठते हैं, और उसके अलावा वाली दूसरी चीज़ें जो नापसंद करता है वो हम पसंद करते हैं। तो अल्लाह कहते हैं कि गुनाह की हकारत को ना देखो, रब के उस आज़मत और उसके आला तरीन मकाम को देखो जिसकी तुम मुखालफत कर रहे हो। यानी अमल की कोताही और उसकी हकारत को मत देखो, देखो किस अजीम की तुम मुखालफत कर रहे हो, किस अजीम की मुखालफत पर तुम कमर बस्ता हो। तो इस एतबार से इन्होंने इशारा दिया कि दरअसल अगर देखा जाए तो गुनाह इस एतबार से कबाइर के दर्जे में पहुंचते हैं, यानी ख़तरनाक गुनाहों का इर्तिकाब। और इसी मुनासिबत से मुअल्लिफ ने शिर्क के मौजू को भी छेड़ा है, शिर्क के मौजू को भी मुअल्लिफ ने इसी मुनासिबत से छेड़ा है कि तमाम गुनाहों के अंदर कदरे मुश्तरक ये सिफत पाई जाती है कि उसमें जुरात पाई जाती है रब्बे करीम की हिदायत और उसके अहकामात को कबूल करने के बजाय उसके खिलाफ इंसान उठ खड़ा होता है। पर शिर्क के अंदर जो सिफत पाई जाती है ये आला दर्जे की मुखालफत है,
आला दर्जे की, और फिर उस सिर का भी, उस भेद का भी, उस भेद से भी पर्दा मौलिफ ने उठाने की कोशिश किया है कि ऐसा क्या चीज़ है शिर्क के अंदर तमाम गुनाहों के बीच में कि उसे अल्लाह माफ़ नहीं करेगा। इस भेद से भी पर्दा उठाने की मौलिफ ने कोशिश की है। और साथ साथ कत्ल से मुतालिक, कत्ल खोरेजी जो लोगों के बीच में होती है, उससे मुतालिक इख्तिसार के साथ ही सही लेकिन बड़ी ही नफा बख्श और मुफीद बातें, और उसके मफासिद का तज़किरा खुल करके किया है। और इन्हीं मासी और कबाइर गुनाहों में से ज़िना के मफासिद का ख़ास तौर से ज़िक्र किया है, ज़िना और लिवात, ज़िना और लिवात, बल्कि इन दोनों मौजूआत का बड़ी तफसील के साथ ज़िक्र किया है, क्योंकि किताब का लुब लुबाब और किताब का असल मौजू यही है। किताब का असल मौजू यही है, जैसा कि आगे ज़िक्र किया जाएगा। और फतवा जो मुअल्लिफ से तलब किया गया था, गरचे वहाँ पे सराहत तो नहीं आई थी कि कौन सी मुसीबत है जिसकी तरफ साहिल ने इशारा दिया है, पर मुअल्लिफ के जवाब से जो चीज़ खुल करके सामने आती है वो यही कि वो ग़लती और वो गुनाह दरअसल इसी से मुतालिक है, इसी शिक से उसका, इसी जुज़ और इसी हिस्से से उसका गहरा रिश्ता है। और इसी बुनियाद पर मुअल्लिफ ने मासियत के चार बड़े मदाखिल का तज़किरा किया है, गुनाहों के चार बड़े मदाखिल का, यानी इस तरह के जो मासी समाज के अंदर पेश आते हैं और लोगों में बदकारियां आम हो रही हैं, ज़िना के, लिवात के, जो आए दिन खबरें लोगों के दरमियान आती रहती हैं, बल्कि एक ऐसी बीमारी कि जिसको सुनने के बाद इंसान के मत्थे पर पसीना तक ना आए, इस क़दर लोग सुनने के आदी हो गए हैं। मुअल्लिफ ने कोशिश की है कि उसकी बुनियाद और जड़ों को खोखला कर दिया जाए, उसका रास्ता ही साफ कर दिया जाए और समाज से मुकम्मल तौर पर ये जड़ के साथ ख़त्म हो जाए। ये कैसे हो सकता है कि आप उसकी बुनियादों को समझने की कोशिश करें, किस रास्ते से ये बीमारी आती है, कहाँ से आती है। तो इसीलिए इसके चार बड़े अहम मदाखिल का, जिस रास्ते से बीमारी आती है, उनका मुअल्लिफ ने तज़किरा किया है। ये क्या चार बड़े मदाखिल क्या हैं? नंबर एक, अरबी के अल्फाज में पहले पढ़ देता हूँ फिर उसका मफहूम। अल्लहज़ात, नंबर एक अल्लहज़ात, लहज़ात के माने होते हैं देखना, लहज़ा यलहज़ो ए नज़र यंज़ुरु, अल्लहज़ात जमा है लहज़तों की, लहज़तों की जमा लहज़ात। और नंबर दो, दूसरा मदखल, यानी जिस रास्ते से मासियत इंसान की ज़िंदगी के अंदर जड़ पकड़ती है, कौन सी मासियत? ज़िना और बदकारी की मासियत, लुतियत की मासियत। नंबर दो, ख़तरात, अल ख़तरात, ख़तरतों की जमा अल ख़तरात। ख़तरा अख्तरों के माने होते हैं दिल पे खटक का पैदा होना, सोचना, आदमी सोचता है फिर कोई अमल करता है। लम यख्तुर अलल बाल, यानी दिल में खटक नहीं पैदा हुआ, लम यख्तुर अलल बाल का मतलब दिल में खटक तक नहीं आया। आदमी पहले सोचता है फिर उसको अंजाम देने की कोशिश करता है। कितने हो गए? दो। नंबर तीन, अल्लफ़ज़ात, अल्लफ़ज़ात, लफ़ज़ा अल्फ़ज़ों के माने फेंकना। आदमी बोलता है तो अपने सांसों को
बाहर फेंकता है। तो मतलब क्या हुआ लफजात का? गुनाह की बात करना, सोचता है फिर जुबान को हरकत देता है, यानी सोच की हद तक वो बात नहीं रह जाती, सोचने के बाद वो मुंतकिल हो जाता है जुबान की तरफ, जुबान पे उसका तज़किरा आना शुरू हो जाता है। किसका तज़किरा? उसका जिसके ताल्लुक से दिल में खटक पैदा हुई। गोया कि जुबान ये आला है इजहार का। जुबान क्या है? एक आला है इजहार का, उन चीज़ों के जो दिलों में खटक पैदा हो रही है, दिलों के अंदर जो प्रोग्राम तय हो रहा है, वो लफ़ज़ात। और चौथा और आखिरी है अल खतवात। खतवात खा का वाव, अल खतवात, खुतवतों की जमा है खुतवात, अल खुतवात। खता यख्तों के माने होते हैं चलना, यानी इंसान अपने कदमों को उठाता है और फिर रखता है, तो कदम दो कदमों के बीच का जो हिस्सा होता है वो खुतवा बोल देते हैं। खता यख्तों यानी चलना, तो वो खुतवात चलना। ये चार बड़े रास्ते हैं, इन्हीं रास्तों से ये बीमारियां इंसान की ज़िंदगी में आती हैं। ये चार बड़े रास्ते क्या हो गए? अल्लाह ज़ात नंबर एक, दूसरा अलखतरात, तीसरा अल्लफ़ात, चौथा अलखतवात। सबसे पहले नंबर पर इन्होंने ज़िक्र किया है लहजात को, आँख का तस्करा किया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि इंसान कभी कभार अचानक में उसकी निगाह पड़ जाती है, अचानक में, तो क्या उस पर भी गुनाह होगा? क्या जवाब दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? उसका क्या जवाब दिया? पहली में कोई पकड़ नहीं, पहली में कोई पकड़ नहीं, तो फिर किसमें पकड़ है? दूसरी मर्तबा में है, पहली में पकड़ नहीं है, पकड़ किस में है? दूसरी मर्तबा में है। ला तुतबिउन नज़रतन नज़रा, ला तुतबिउन नज़रतन नज़रा, यानी इंसान एक के बाद एक और निगाह ना छोड़े। एक तरफ निगाह गई तो फिर पलट करके फिर दोबारा उसकी तरफ, यानी पहली मर्तबा में बिला कस्दो इरादा उसकी निगाह पड़ी, अब दोबारा जब करेगा तो फ़इन्नमा लकल उला वलैसत लकल आखिरा। पहली निगाह चूँकि बिला कस्दो इरादा थी इसलिए उस पर आपको गुनाह नहीं मिला, लेकिन दूसरी मर्तबा में गुनाह मिलेगा। एक शख्स सोचता है कि दूसरी मर्तबा में गुनाह मिलेगा, पहली माफ़ है, तो पहली ही टिका के रखें। पहली माफ़ है ना, अहदीस में है पहली माफ़ है, तो हम दूसरे का चक्कर ही नहीं करें। एक ही मरतबा भरपूर तरीके से निगाह हटाए ही नहीं, कसद में जाएगा। हसंत, जो बिला इरादे वाली बात थी फजअतन, अचानक, अचानक में कोई इरादा इंसान का नहीं होता, और जब इरादा शामिल हो जाए तो ये अमल है, इरादा शामिल हो जाए तो जैसा वो सही है तीन सही है तुम इस लोहा। तो अगर कोई इंसान अमल कर लेता है तो फिर उसका बदला उसको, उसका जजा उसको मिलेगा। अगर अच्छा किया है तो अच्छा और बुरा किया है तो बुरा, ये अमल है, लेकिन जिस्म का अमल नहीं, दिल का अमल है, दिल के इरादे से। वरना निगाह उसकी एक ही है, लेकिन पहली मर्तबा में उसे गुनाह नहीं मिला इस अमल पर, और दूसरी मर्तबा में उसे गुनाह मिला,
क्योंकि पहली मरतबा में दिल ने उसका इरादा नहीं किया और दूसरी मरतबा में दिल ने उसका पूरा पूरा इरादा किया। अगर वही इरादा पहली बार ही में आ जाए, पूरे इरादे के साथ ही में निगाह उठाए, यानी कि अचानक पड़ी और रोक लिया, वो पूरे प्रोग्राम के साथ ही में पहली मरतबा उठाता है, चाहे थोड़ी देर के लिए सही, प्रोग्राम बना करके उस तरह उठाता है। सकते हो पोस्टर लगा हुआ है, ठीक, पोस्टर, लेकिन कई तरह के लोग पोस्टर निकालते हैं, तो उन पोस्टरों को देखने के लिए इंसान कसद करे। मोबाइल की दुनिया में तो पोस्टर का तो मसला ही ख़त्म हो गया है। मोबाइल की दुनिया में इंसान उन तस्वीर को देखने का कसद करे, तस्वीर हो चाहे वीडियो हो या इस तरह की जो भी चीज़ें हैं जो गुनाह हैं, कसद करे कि जिस पर उसकी निगाह जाए। तो ये कसदन है या बिला कसद है? कसदन, उसी का उसने शुरू ही से प्रोग्राम बनाया, तो ये उसमें नहीं आएगा जिसको मुआफ़ी वाला मसला है। अल्लाह ज़ात कहते हैं नज़रतुन फब्तिसामतुन नज़रतुन, ये किसी और ने कहा, मुअल्लिफ़ की बात नहीं है, नज़रतुन फब्तिसामतुन, आगे कोई बताएंगे, नज़रतुन फब्तिसामतुन फसलामुन फकलामुन फमौइदुन फलिक़ाओ। नज़रतुन फब्तिसामतुन फसलामुन फकलामुन फमौइदुन फलिक़ाओ। ये उन मरातिब का ज़िक्र है जो आम तौर पर बुराई के रास्ते में आता है। लोग कहते हैं कि इख्तलात से क्या होता, तालीम के मैदान में इख्तलात यूनिवर्सिटियों में कॉलेजों में, और ये तो बहुत दूर की कौड़ी हो गई, उससे नीचे में भी जिसको बिल्कुल ही बुरा नहीं समझा जाता पाई जाती है। कहते हैं इसमें क्या है, उसमें कोई हरज की चीज़ समझ में नहीं आती उमूमी तौर पर। और कहा जाता है कि हर एक का अपना अपना ईमान, अगर बुरा ईमान लेकर जाओगे तो तुम्हारा वो ख़राब हो जाएगा, अगर अच्छे ईमान से जाओगे तो कुछ नहीं। इस तरह से लोग आहिस्ता आहिस्ता शैतान का जो इस्तिदराजी तरीक़ा है, फिर वो उसके अंदर पूरे तौर पर घसीट करके और मैदान के अंदर उसे ले जा करके और पहुंचा देता है। नज़रतुन फब्तिसामतुन फसलामुन फकलामुन फमौइदुन फलिक़ाओ। ऐसे यहाँ मुअल्लिफ़ ने कहा अल्लाहज़ात आगाज़ यहीं से होता है, इंसान की जब निगाह उठती है तो उसके बाद दिल के अंदर वो सबसे आना शुरू होते हैं। इसीलिए मोमिनों को क्या कहा गया, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم, अगर ऐसा करेंगे तो क्या होगा, वो يحفظوا فروجهم, गोया कि अगर निगाह आप नहीं हुई उठाना बंद करेंगे तो फर्ज की हिफाजत आप नहीं कर सकेंगे। मुश्किल है, मुश्किल है। एक इंसान कहता है कि बगैर खाना खाए हम पेट को सैराब कर देंगे, बगैर खाना खाए, ऐसा होता है दुनिया में? ये बात तो समझ में आ जाती है कि खाना खाएंगे तो पेट भरेगा। ये बात समझ में नहीं आती कि बुराई का वजूद कहाँ से आता है। कहते हैं हमारा और आपका दिल पाक है, बस काफ़ी है, असबाब को कोई दर्जा और उसका कोई मकाम नहीं दिया जाता बुराई के मैदान में। इसलिए मर्दोजन के इख्तलात को चौपट, उसके दरवाज़े चौपट खोल दिए गए और यहाँ से ये मामला ख़तरनाक पोजीशन में आ गया। तो इसलिए लहजतुन के बाद ये दूसरा मरहला जो आया, लहजतुन के बाद कौन सा मरहला, खतरात का, खतरात यानी दिलों के अंदर वसवसे। वसवसे तभी शुरू होते हैं जब आपकी निगाह उसे कैच करती है, जब तक निगाह कैच नहीं करती वसवसे नहीं शुरू होते। और तालिबे इल्म होने की वजह से
मैं एक और मसले की तरफ ले जाना चाहता हूँ कि इंसान का दिल जब तक पाक व साफ रहता है, कान के रास्ते से, आँख के रास्ते से, ये जो दो अहम रास्ते अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तलबे इल्म के लिए दिए हुए हैं, जब इन दोनों रास्तों से इल्म दिल तक पहुंचता है तो दिल पाकीज़ा रहता है, खाली रहता है, कबूल करने के लिए तैयार रहता है, और वो चीज़ें वहाँ पहुँचते ही कबूलियत का दर्जा हासिल कर लेती हैं, वहाँ रासिख हो जाता है दिल, वहाँ इल्म रासिख हो जाता है। लेकिन जब लहजात की ताबेदारी नहीं की जाती है या उसकी पाबंदी नहीं की जाती है, निगाहों को कंट्रोल करने का जो कुरानी नुस्खा है, जब उसे बरूए कार नहीं लाया जाता है, तो लहजा अपना असर छोड़ता है किस पर? दिल पर अपना असर छोड़ता है, दिल पर, यानी लहजे के बाद फिक्र अपना काम शुरू कर देती है। आहिस्ता आहिस्ता दिलों के अंदर एक बहुत बड़ी जगह ऐसी होती है जो इन लहजात के असरात से वो सियाह हो जाती है, इन लहजात के असरात से सियाह हो जाती है, और उसी पर पाकीज़ा इल्म भी आता है तो वो वहाँ पर करार नहीं पाता। उसको तो साफ़ सुथरी जगह चाहिए ना उस इल्म को, ताकि उस इल्म से फ़ायदा उठाया जाए, क्योंकि वो इल्म पाकीज़ा है और उसे पाकीज़ा जगह चाहिए, तभी जा कर के वो अपना काम कर सकेगा। और अगर वो किसी वजह से रुक भी जाए, ना चाह करके अगर रुक भी जाए तो फ़ायदा नहीं देता हो, क्योंकि फ़ायदा आप सोचिए, या आप पहाड़ियों के बीच में रहते हैं, यहाँ आप जा कर के धान और गेहूँ की फसल उगाने के लिए जहाँ पत्थर चारों तरफ हैं वहाँ डालेंगे तो उस पत्थरों से आपके धान और चावल निकलेंगे पत्थरों के बीच से? कबूल ही नहीं करेगा वो ज़मीन, कबूल ही नहीं करेगा, वो पत्थर है, वो कबूल नहीं कर सकता, सख्त है वो, उसको हमवार करना होगा, तो फिर जा कर के वहाँ से आपकी फसल निकल सकती है। तो इन लहजात के रास्ते से जो आसार मुरतब होते हैं, सबसे पहला और ख़तरनाक असर दिल के ऊपर जाता है, ख़तरात, इसलिए दूसरे नंबर पर मुअल्लिफ ने ख़तरात को ज़िक्र किया है कि अगर कोई शख्स लहजात का ख्याल करता है, उसको पाबंद करता है, तो उसका दिल सलामत रहता है गंदगी से, बुराइयों से और उसके आसार से। और इसीलिए हमारे असलाफ इल्म के बाब में बहुत गहरे इल्म वाले थे और उनका ज़ाकिरा और हाफिज़ा काफ़ी कवि और मज़बूत हुआ करता था, और इसलिए बच्चों का ज़ाकिरा बड़ों के बनिस्बत काफ़ी मज़बूत होता है। वजह, गुनाह नहीं होते उनकी ज़िंदगी में, गुनाह उनकी ज़िंदगी में नहीं होते। तीसरा क्या है? लफ्ज़ात, ख़तरात के बाद ज़ाहिर सी बात है जब अंदर जो चीज़ पक रही है तो वो चाहता है कि उस चीज़ को अमली जामा पहनाई जाए, तो ज़ुबान उसके लिए हरकत में आता है और फिर ज़ुबान के साथ साथ उसके हाथ पैर भी हरकत में आ जाते हैं, जिसको ख़तवात कहा गया है। अला कुल्ली हाल, ये मौजू मुअल्लिफ ने यहाँ पर ज़िक्र किया है इस किताब के अंदर। चौथा और आखिरी जो मौजू है जो मुअल्लिफ ने इस किताब के अंदर ज़िक्र किया है, इश्क की बीमारी का इलाज, इश्क वाली बीमारी का इलाज, इश्क। इश्क मोहब्बत का की एक किस्म है जो इंसान के दिल के अंदर पैदा होती है, और वो मोहब्बत किससे होनी चाहिए और किस नौईयत की होनी चाहिए, इस हवाले से मुअल्लिफ ने इस किताब के अंदर बहुत तफसील से और बहुत नफा बख्श गुफ्तगू फरमाई है, और यही वो असल बीमारी है
जो सवाल करने वाले के पास थी और उसका वो हल चाहते थे। तो मुअल्लिफ ने उसके इलाज के तौर पर दो रास्ता जिक्र किया है इस किताब के अंदर। पहला रास्ता जो जिक्र किया है कि इश्क का जड़ पकड़ने से पहले, जड़ पकड़ने से पहले उसे जड़ से उखाड़ दिया जाए, उसको आने ही ना दिया जाए। यानी जिस जरिए से इश्क इंसान की ज़िंदगी में आती है, इश्क की सिफत, उसको क्या किया जाए, उसको आने ही ना दिया जाए, उस मादे ही को ख़त्म कर दिया जाए, उस जरिए और सबब ही को दूर कर दिया जाए। जैसा कि अभी मैंने इख्तलात का जिक्र किया, मसला इख्तलात का मसला, तो इख्तलात को परवान चढ़ाया ही ना जाए, आने ही ना दी जाए उसको ज़िंदगी में। ये बतौर मिसाल है, ऐसी मिसालें बहुत हैं। और दूसरा जो रास्ता जिक्र किया मुअल्लिफ ने कि अगर वो ज़िंदगी के अंदर आ जाए तो फिर उसका इलाज किया जाए, लेकिन इलाज का जो तरीक़ा है वो तरीक़ा भी जानने का है। कहते हैं कि वो दो में से एक हो सकता है या दोनों हो सकता है। नंबर एक, या पहले पहले मसले के हवाले से, दूसरा दूसरे से पहले पहले मसले के हवाले से कि इंसान की ज़िंदगी में वो बीमारी आए ही नहीं, इश्क की बीमारी उसकी ज़िंदगी में आए ही नहीं, यानी अपने अंदर रुकावट वाली चीज़ों को परवान चढ़ाए कि वो इसी चीज़ें दफ़ा हो जाया करें, उसकी ज़िंदगी में आ ही न सकें। तो इसका दो रास्ता है। पहला रास्ता है निगाहों को पस्त करना, गज़ुल बसर, निगाहों को पस्त करना, और इसके ढेर सारे फ़वाइद हैं जो आप किताब में पढ़ेंगे। और दूसरा जो रास्ता है कि इंसान अपने दिल को उन चीज़ों में मशगूल कर दे जो इश्क के जाल में ले जाने से रोक लगाते हैं। इंसान अपने दिल को ऐसी चीज़ों में मशगूल कर दे, क्योंकि खाली जगह क्या होता है, शैतान का घर होता है, खाली जगह। तो अपने दिल को ऐसी चीज़ों के अंदर मशगूल कर दे कि वो चीज़ें इश्क के जाल में उसे ले जाने से रोक लगा दें और इंसान पूरे तौर पर महफूज हो जाए। ये जाल की नौइयत अगर समझना चाहें कि किन चीज़ों में उस दिल को मशगूल कर दिया जाए कि जो मानिए बन करके खड़ी हो जाए, वो क्या चीज़ें हो सकती हैं कि दिल उन चीज़ों में मशगूल हो जाए और वो रुकावट बन करके खड़े हो जाए, इश्क वहाँ के करीब ना आ सके। नंबर एक, खौफुन मुकलिक, खौफुन मुकलिक, इंतहा दर्जे का खौफ, इंतहा दर्जे का खौफ। अभी कुछ अर्सा पहले एक खबर सुनने में आई थी, शायद आप लोगों ने भी सुना होगा, कि किसी मुल्क में वहाँ के वज़ीर आज़म ने, पीएम ने ये कानून जिक्र किया या ऐसे ही कुछ भी, कि अगर इन दिनों के अंदर जो बीमारी अभी फैली हुई है, इन दिनों में अगर कोई शख्स बाहर निकलता है अपने घर के बाहर, तो उसे इतने सालों का जेल होगा, ऐसी खबर आ रही थी। और उससे रोकने के लिए कि लोग अपने घरों के बाहर ना निकलें, बबरी शेर, 400-500 बबरी शेर रोडों के ऊपर दौड़ा दिया। अब किस हद तक इस खबर में सदाकत है, लेकिन यहाँ सिर्फ ये बताना मकसूद है, खबर सही है नहीं सही है नहीं मालूम, लेकिन यहाँ ये बताना मकसूद है
कि अगर इंसान अपने सामने शेर को पाए, बबरी शेर, घर से निकले और बाहर कौन खड़ा हो? बबरी शेर खड़ा हो। जैसे गेट के बाहर निकले और वो मुंह फाड़े खड़ा हो, क्या करेगा? ये कहेगा आ बैल मुझे मार। उसकी तरफ पेशकदमी नहीं कर सकेगा, वो आगे नहीं बढ़ सकता, क्योंकि उसे यकीन है कि वो हमला किए बगैर हमको नहीं छोड़ेगा, और उसके हमले करने का मतलब है कि जान गंवा देना। तो खौफ उसको पैदा होगा कि नहीं? कितना इंतहा दर्जे का खौफ, इंतहा दर्जे का खौफ। ऐसा खौफ अगर रहे तो वहाँ इश्क सूझेगा है? जहाँ जान पे मसला आ गया हो वहाँ इंसान को इश्क सूझेगी? नहीं सूझ सकती, क्योंकि ऐसा खौफ उसके ऊपर तारी हो चुका है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ, इससे कहीं ज़्यादा इंसान को इस दुनिया के अंदर पैदा करने की ज़रूरत है। वह अम्मा मन खाफ मकाम रब्बी वह नह नफ्स अनिल हवा व इन्नल जन्नत हिय मावा। अगर इंसान अपने रब के सामने खड़े होने का खौफ जहन में लाए और अपने दिल को ख्वाहिशात नफसानी से महफूज रखे, तो जन्नत अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका ठिकाना बनाएगा। वली मन खाफ मकाम रब्बी जन्नत, जो शख्स अपने रब के सामने खड़े होने के डर को बाकी रखे अपनी ज़िंदगी के अंदर, अपने अमल के अंदर, तो अल्लाह उसे दो जन्नत बदले में देता है, एक तो उसके अमल का और दूसरे उसके खौफ का। खौफ अगर ऐसा है तो उसे इश्क से क्या करेगा, माने बनेगा कि नहीं बनेगा? बे इंतहा दर्जे का। इस चीज़ को अपने जहन में, अपने खाली अवकात को, अपने दिल के ऊपर ऐसी चीज़ों को लाने की ज़रूरत है। अव हुब्बुन मुज़िज, अव हुब्बुन मुज़िज, या इंसान को आला दर्जे की मोहब्बत, आला दर्जे की मोहब्बत और चाहत उसके सामने हो कि अगर वो किसी और से इश्क जमाता है तो अपने दिल की गहराइयों से जिसको चाह रहा है, जिससे मोहब्बत करता है, वो फौत हो जाएगा, वो उससे नाराज़ हो जाएगा, तो फिर वो कभी भी किसी और की तरफ तवज्जो नहीं करेगा। फिर तस्वीरों वाला इश्क इंसान के निगाहों के सामने हवा के झोंके से ज़्यादा अहमियत नहीं रख सकेंगे, बल्कि ये मुमकिन ही नहीं कि किसी दिल के अंदर आला दर्जे की मोहब्बत खालिक़े अर्ज़ो समा से अगर मौजूद हो और वो तस्वीर के इश्क में मुबतला हो, ऐसा किसी दिल के अंदर ये दो चीज़ें इकट्ठी नहीं हो सकती। ज़िद्दानी ला तलाक़ियान, ज़िद्दानी मुतफर्रिक़ान, ये दो ज़िद ऐसी हैं जो इकट्ठी नहीं हो सकती, ये दो ऐसी अपोज़िट चीज़ें हैं जो एक जगह जमा नहीं हो सकती। सच्ची मोहब्बत इंसान से क्या चाहती है? सच्ची मोहब्बत कि महबूब उसका कितना हो? एक हो। सच्ची मोहब्बत एक महबूब का तकाजा करती है। सच्ची मोहब्बत अगर खालिक के साथ सच्ची मोहब्बत है तो वो अपने खालिक के इस मोहब्बत में किसी और को शरीक और साजी, दिल के अंदर किसी और को दाखिल और शामिल नहीं कर सकता। दिल का यही मैलान अगर खालिक से हट करके मखलूक के किसी भी हिस्से में जाता है, वहाँ शिर्क पनपने लगता है। इसीलिए इश्क़ो सोर में मुब्तला लोग शिर्क जैसी ख़तरनाक बुराइयों के अंदर बड़ी आसानी से उसका शिकार हो जाते हैं, और हर तरह की बुराइयों का वो शिकार हो जाते हैं। मुअल्लिफ़ ने इस ताल्लुक़ से बड़ी अहम अहम बातें ज़िक्र की हैं कि ऐसी चीज़ों को कैसे ख़त्म किया जाए, और उस हवाले से क्या क्या कुछ तफसीलात हैं, उन्हें अपनाया जाए
दुनियावी और दीनी क्या इसके नुकसानात हैं, अगर ये इश्क जैसी चीज़ें लोगों की ज़िंदगियों के अंदर आती हैं। मज़ीद तफसील इसमें ज़िक्र ना करके मैं चाहता हूँ कि गुफ्तगू को समेटा जाए, क्योंकि वक्त करीब है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हुए आज इसी पर बस करते हैं। मुख्तसर खुलासा ये इस किताब के अंदर मौजूद जो मबाहिस हैं, पांच पांच किस्म के, जिसका भी मैंने सरसरी तस्करा किया, तफसील के साथ मुअल्लिफ ज़िक्र कर रहे हैं, और तफसील का आगाज़ इंशाल्लाह आने वाले दर्स से होगा। मुअल्लिफ ने जो गुफ्तगू की है, और कोशिश की जाएगी कि आने वाले दिनों में ये गुफ्तगू शुरू से आखिर तक ली जा सके। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अपनी मोहब्बत और अपने हुक्म और अपने तमाम तर अवामिर और नवाही की पाबंदी करने वाला सच्चा और पक्का मुसलमान बनाए, शहादत की ज़िंदगी अता फ़रमाए, हर तरह की बीमारियों से हमारे दिलों को महफूज फ़रमाए। आमीन। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद वअला आलिही वसहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।